हेलो राम राम गाइस। तो आज हम इग्मा कॉप क्यू टेबलेट के बारे में बात करते हैं। तो ये सर्दी जुकाम को राहत दिलाने वाली दवा है और इसकी कॉम्पोजिशन की बात किया जाए तो आपका डेक्सामेथ्सोफेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और क्लोरोफेनेरामाइन मिलेट 2 mg और फेनाइलफेनरिमाइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg से मिलकर बना है और इसका मुख्य उपयोग है आपकी सामान्य सर्दी एवं एलर्जी और सूखी खांसी हो गया, नाक बंद और छींक आदि आती है। इस तरह की समस्या हो तो आप इस इग्मा कॉप क्यू टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। खुराक की बात किया जाए तो आप एक दिन में 2 टेबलेट खाना खाने के बाद ले सकते हैं, एक टेबलेट। और ये इसकी MRP की बात किया जाए तो बहुत ही कम है, ये रहा 52 रुपीज़ है और कहीं भी मेडिकल स्टोर में आपको बहुत आसानी से परचेस हो जाएगा गाइस। और इस टेबलेट को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लें। धन्यवाद गाइस।